और ये सेक्शन ये जो सेशन है उसके एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ चुके हैं, मिस शालिनी मल्होत्रा मैम, वेलकम मैम द ट्रेनिंग प्रोग्राम। मैम सीनियर टेक्निकल कंसल्टेंट हैं सीआईटी एनसीईआरटी में। ओवर टू यू मैम, यू मे प्रोसीड फॉर द सेशन। थैंक यू वेरी मच फॉर द इंट्रोडक्शन डॉक्टर प्राची। गुड मॉर्निंग एवरीवन, this is Shalini Malhotra. I'm technical team lead at CIT NCERT. So first of all, I'll start sharing my screen so that we can start the session. I hope my screen is visible. Yes, ma'am. Thank you, Dr. Praj. So for today's session, we'll be discussing about ebooks. As everybody knows, nowadays everything is gone digital. Sorry to interruption, ma'am. Ma'am, please थोड़ा bilingual आप रहिएगा session में। बस हाँ, sure. No problem. Okay, so I'll start again. जैसे कि आप सब लोग आजकल familiar हैं, everything is gone digital. हम सब लोग electronic हो चुके हैं। Shopping से लेकर आपके bill payment से लेकर education तक। Because everything is gone digital as education, so we need electronic books. So what actually ebooks are? Ebooks are electronic books जो non-editable होते हैं। वैसे तो physical books भी non-editable होते हैं। So they are ebooks are the digital version of the physical books. जो भी हमारे physical books हैं, जब हम physically offline study करते हैं तब हमारे को फिजिकल बुक चाहिए होती है, लेकिन जब हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से पढ़ाई कर रहे हैं जैसे कि लैपटॉप से, टैब से, स्मार्टफोन से, तो हमें इलेक्ट्रॉनिक बुक्स चाहिए। सो दीज आर द फिजिकल बुक्स विच आर कन्वर्टेड टू डिजिटल फॉर्मेट एंड यू कैन रीड देम ऑन योर टैब्स, स्मार्टफोन्स, लैपटॉप्स, डेस्कटॉप एक्सेट्रा। जैसे ये फिजिकल बुक आप ऑथर की परमिशन के बिना एडिट नहीं कर सकते, उसी तरह electronic books you cannot edit the content of the ebook without the permission of the author. So actually electronic books are printed version of the electronic version of your printed book. NCERT mein hum teen tarah ki ebooks use karte hain: pdfs that are portable document format, flip books which actually flip like this one, and then epubs. These are electronic publications. NCERT में हम ये तीन तरह की ebooks use करते हैं। PDFs, you all are very familiar with the PDFs. Lot of documents, your documents and other books are available on PDFs. They are the older versions of ebooks. It was developed in early 90s by Adobe company. But उसके अंदर कुछ shortcomings थे, इसलिए as technology upgrade, we have latest versions of the electronic books like flipbook and epub. In this slide I'll try to differentiate between pdfs and flipbooks. Actually pdfs jo hote hain wo image based hote hain. Image based matlab ki ek image kheench liya, uska pdf mein conversion kar dete hain, use wo sirf image ki tarah hi aap kaam kar sakte hain. लेकिन जो फ्लिपबुक होते हैं, दे आर द विजुअल अपीयरेंस ऑफ योर पीडीएफ फाइल्स, वो इम्प्रूव कर देते हैं आपका विजुअल अपीयरेंस. तो होता क्या है कि जैसे आप फिजिकल बुक्स के पेज फ्लिप करते हैं, वैसे ही फ्लिपबुक में यू कैन फ्लिप द पेजेस एज आई शो यू इन द प्रीवियस स्लाइड्स. एक और बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन पीडीएफ एंड फ्लिपबुक्स इज पीडीएफ्स आर नॉन ऑडिटेबल. नॉन ऑडिटेबल मतलब आप उसे सुन नहीं सकते हैं. आजकल लेटेस्ट वर्जन ऑफ एडोब में दिस फैसिलिटी इज ऑल्सो देयर. But if you have old PDF files, you will not be able to listen to them. But Flipbook has a feature of text-to-speech features. Text-to-speech features मतलब if there are softwares, one of the example of the software is NVDA. अगर आप NVDA अपनी मशीन पे download कर ले, तो you can listen to the book, which is very important for special child, for blind people, for old people. फॉर ourselves also, कभी कभी हमारा भी बुक पढ़ने का मन नहीं होता लेकिन सुनने का मन होता है, तो दिस फीचर इज अवेलेबल इन फ्लिपबुक. अनदर इम्पॉर्टेंट डिफरेंस इज पीडीएफ को जब भी खोलना हो, व्हेन यू ओपन पीडीएफ, इट फर्स्ट आस्क टू डाउनलोड इट.
बट फ्लिपबुक में ऐसा नहीं है. यू कैन जस्ट क्लिक अ फ्लिपबुक एंड स्टार्ट रीडिंग इट ऑन योर स्मार्टफोन. अनदर वर्जन इज अनदर मेजर डिफरेंट बिटवीन पीडीएफ एंड फ्लिपबुक इज अगर आपका पीडीएफ ओल्ड वर्जन में बना हुआ है तो आपका नए स्मार्टफोन पे वो खुलेगा ही नहीं. लेकिन फ्लिपबुक्स के साथ में ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है. इट्स नॉट डिवाइस स्पेसिफिक. द ओल्ड पीडीएफ द न्यू पीडीएफ विल ओपन ऑन योर एनी काइंड ऑफ स्मार्टफोन टैबलेट एंड आईफोन. एक और डिफरेंस है जो इस स्लाइड में मैंने मेंशन नहीं किया है वो ये कि फ्लिपबुक में यू कैन एम्बेड एनी काइंड ऑफ ऑडियो बुक्स एंड वीडियो बुक्स. इवन यूट्यूब इज सपोर्टेड बाय फ्लिपबुक. यू कैन एम्बेड द यूट्यूब इन द बुक. इफ यू मेकिंग अ फ्लिपबुक यू कैन एम्बेड दैट यूट्यूब इन द बुक विच इज नॉट पॉसिबल इन पीडीएफ. पीडीएफ में आप सिर्फ लिंक दे सकते हैं. यू कैन नॉट एक्चुअली एम्बेड द ऑडियो और द वीडियो फाइल. नेक्स्ट इज ईपब. ईपब इज इलेक्ट्रॉनिक पब्लिकेशन. तो इस स्लाइड में आई एम ट्राइंग टू डिफरेंशिएट बिटवीन पीडीएफ एंड ईपब. पीडीएफ फाइल जो होते हैं दे आर नॉट इजिली रीफ्लोएबल. रीफ्लोएबल मतलब अगर आपका स्मार्टफोन छोटे साइज का है तो पीडीएफ उसमें जिस साइज का होगा उसका फॉन्ट वो वैसे ही दिखेगा. लेकिन ईपब क्या होता है कि एज पर द साइज ऑफ द स्क्रीन एज पर द साइज ऑफ योर फोन इट विल रीफ्लो इट. इट विल एडजस्ट द स्क्रीन इट विल एडजस्ट द फॉन्ट. लेकिन पीडीएफ को आपको जूम करना पड़ेगा अगर आपके पास जूम फैसिलिटी है तो. बट ईपब इज ऑटोमेटिकली रीफ्लोएबल. इट हैज अ रीफ्लोएबल टेक्स्ट विच इज नॉट द केस विद द पीडीएफ. अनदर द सेकेंड डिफरेंस इज सेम एज द फ्लिपबुक. पीडीएफ आर नॉट ऑडिटेबल बट ईपब्स हैव टेक्स्ट टू स्पीच फीचर. Now, this is the difference between EPUB and PDF is because PDF files jo hote hain wo web friendly format mein nahi hote hain. They are very difficult. They have not web friendly format. But EPUB is web friendly because when you convert a printed book into an EPUB, you generally do coding. Actually, हम technical coding करते हैं. We use XML and HTML to convert a soft copy of the book into an EPUB. तो ये conversion करने के लिए we can generally give a training on this also, but वो अभी इस small session में नहीं हो सकता है. उसके लिए पूरा दो दिन का training लगता है. But for that you need technical expertise also. Next is PDFs are generally image based, but EPUBs are text-based. And the last and the most important is the same as the PDF and flipbook. Jo PDFs hote hain wo version specific hote hain. The old version of PDF will open in old version of your smartphone and not the new version. But the new version of PDF will open in your new version of smartphone, which is not the case with EPUB. EPUB is not device specific. कोई भी ईपब किसी भी टैबलेट किसी भी स्मार्टफोन में आराम से इजीली ओपन हो जाता है. एंड इन दिस स्लाइड देयर आर सम टेक्निकल डिफरेंसेस बिटवीन ईपब एंड पीडीएफ. आई जस्ट रीड इट आउट फॉर यू. डिवाइस कंपैटिबिलिटी. एज आई टोल्ड यू दैट ईपब इज नॉट डिवाइस स्पेसिफिक. एक ही ईपब किसी भी स्मार्टफोन पे किसी भी मोबाइल पे खुल जाएगा. बट पीडीएफ इज नॉट लाइक दैट. अनदर थिंग इज EPUBs are automatically updated through the cloud because वो technical चीज है. अगर कुछ upgraded version available होगा cloud पे तो EPUB अपने आप update हो जाता है, which is not the case with PDF. And then automatical scaling, as I told you, it's reflowable text. आपका screen के size के हिसाब से EPUB format अपना change कर लेगा. Font size changes, but PDF में वो static होता है. ठीक है. नाउ आई लाइक टू शो यू हम एनसीईआरटी में कहां पे क्या यूज कर रहे हैं. एनसीईआरटी की मेन साइट में जब हम पब्लिकेशन में जाते हैं वी हैव पीडीएफ्स. फर्स्ट से ट्वेल्थ क्लास की पीडीएफ्स अवेलेबल है इन 3 लैंग्वेजेस. These are simple PDFs. Simple PDF means they are only images, image specific PDFs.
as you can all can see on my screen, this is a book on the NCERT website, which is in PDF format. Similarly, on Diksha, we have energized textbooks. अब energized textbooks क्या होते हैं उसके बारे में भी हम कुछ जानेंगे. I think my net is slow. खुल नहीं रहा है. Okay. This is an e-पाठशाला. ये e-पाठशाला की वेबसाइट है जहां पे मैंने एक बुक खोल के रखा है जो कि फ्लिप बुक के फॉर्मेट में है. देखिए, यू कैन फ्लिप द बुक. So as I was telling you, at NCERT we have PDFs, Diksha mein we have energized textbooks, aur e-pathshala portal mein we have flipbooks, and e-pathshala mobile app mein we have EPUBs. Ab energized textbook kya hote hain? Energized textbooks have an important feature that they have a QR code attached to the book. This QR code, जब आप इस QR कोड को स्कैन करेंगे तो यू इट विल टेक यू टू द डिजिटल कंटेंट रिलेटेड टू दैट टॉपिक. तो दीक्षा में हमारे पास एनर्जाइज टेक्स्ट बुक्स हैं, व्हिच आई वाज ट्राइंग टू शो यू, बट वो इंटरनेट की वजह से ठीक से दिख नहीं रहा है. इंटरनेट इशू लाइक दिस. आप ये स्लाइड में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने ये एक दीक्षा से ही मैंने कॉपी किया है. दिस इज अ चैप्टर जिसमें क्यूआर कोड लगा हुआ है, दैट इज कॉल्ड एनर्जाइज्ड टेक्स्ट बुक्स. एक्चुअली आप क्या कर सकते हैं, वी कैन क्रिएट क्यूआर कोड्स विच इज हैविंग द डिजिटल कंटेंट रिलेटेड टू दैट चैप्टर, टू दैट कंटेंट. ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, अभी हम इसके बारे में ही पढ़ेंगे. What actually QR code is? QR code is a quick response code. It's actually a 2D image जिसके पीछे एक URL ही है, लेकिन वो जो 2D image है that is readable by the smartphones. हमारे electronic devices से ये QR code read हो जाता है, वो scan करके उसे read कर लेता है और आपको URL type नहीं करना पड़ेगा और आप directly उस URL पे पहुंच जाएंगे जहां पे ये इस टॉपिक से रिलेटेड डिजिटल कंटेंट पढ़ा होगा. डिजिटल कंटेंट मतलब उसका रिलेटेड ई बुक भी होगा, ऑडियो बुक्स भी होंगे और वीडियो बुक्स भी होंगे. इस बुक को बोलते हैं एनर्जाइज्ड बुक्स. तो दीक्षा पे हमारे पास एनर्जाइज्ड बुक्स हैं. ऑल द टॉपिक्स इन दीक्षा हैव क्यूआर कोड. अगर आप उसे स्कैन करेंगे तो वो आपको उसका ई बुक्स, ऑडियो बुक्स और वीडियो बुक्स से कनेक्ट कर देगा. तो क्यूआर स्कैनर आजकल all the smartphones, latest phones, latest electronic devices have QR code scanners. आप सब ने ये experience किया ही होगा. आप QR code scanner आप सबके phones में और latest devices में होता है. अगर नहीं भी हो तो you can always download it from Google Play Store or Apple Play Store. And also Google ने अब एक Google में camera भी है जो when you open the camera you can scan the QR code. And we have e-pathshala scanner also. Books ke liye we have e-pathshala scanner. Aap ise Google Play Store se download kar sakte hain aur koi bhi book ka NCERT ke book ka QR code scan kar sakte hain. Okay, now this is the important part of this session.
हम यहाँ पे QR कोड बल्क में कैसे जनरेट करते हैं वो सीखने वाले हैं, हाउ टू जनरेट QR कोड बाय गूगल स्टाइल शीट्स। अगर आपको एक URL के लिए QR कोड जनरेट करना है तो दैट्स वेरी इजी, आप सिंपली गूगल पे जाइए, वहां पर टाइप कीजिए जनरेट QR कोड, ये जो फर्स्ट लिंक आएगा आप उसे क्लिक करेंगे तो इट विल टेक यू टू दिस स्क्रीन, यहाँ पे आप URL डालिए और क्लिक कर दीजिए तो वो जनरेट हो जाएगा QR कोड। दिस इज फॉर वन QR कोड। अगर आपको एक QR कोड जनरेट करना है तो आपको ऐसे करना होगा, लेकिन जस्ट इमेजिन यू हैव 10 बुक्स, ईच बुक हैव 10 चैप्टर्स, तो यू हैव टू जनरेट 10 QR कोड। अगर आप इस मेथड से जाएंगे तो इट विल टेक मोर देन एन आवर, लेकिन जो मैं आपको अभी मेथड बताने वाली हूँ थ्रू गूगल स्टाइल शीट, आपका 10 मिनट में 100 QR कोड जनरेट हो जाएंगे इजीली। तो टू जनरेट QR कोड द फर्स्ट प्री रिक्वेस्ट इज आपके पास डिजिटल कंटेंट होना चाहिए, मतलब आपके पास एक बुक है जिसमें 10 चैप्टर है, ठीक है, तो वो 10 चैप्टर का QR कोड जनरेट करने के लिए आपको वो 10 चैप्टर पहले तो ऑनलाइन चाहिए, उसकी सॉफ्ट कॉपी होना चाहिए PDF में या फ्लिपबुक में या ईपब में, और फिर उसको आपको सर्वर पे डालना है, मतलब आपके पास एक URL होना चाहिए, एक वेबसाइट होना चाहिए जहां पे ये डिजिटल कंटेंट पड़ा हुआ है। उसके बाद में व्हाट यू नीड इज यू नीड अ योर जीमेल अकाउंट। तो जीमेल अकाउंट आपके पास है, ये मैंने अपना जीमेल अकाउंट खोला है, यहाँ पे आप जाएंगे अपना ड्राइव खोलेंगे, यहां से ड्राइव खुल जाता है, ओपन योर ड्राइव, आपने ड्राइव ओपन किया है, इज माय स्क्रीन विजिबल? Is my screen visible now? Anybody can answer? Okay, so what we have done is from Google, I have opened my drive. यहाँ पे ये 9 बिंदु हैं जिनसे आप drive पे चले जाएंगे. तो I open my drive. Drive में आप go to new. There are options. You go to Google Sheets and open a blank sheet. आप एक blank sheet open करेंगे तो ऐसी एक sheet open हो जाएगी. Now what we have to do is we have to make 4 columns. First column mein I'll write domain url matlab wo url jahan pe aapka soft copy pada hua hai books ka, digital content pada hua hai, jo wo url hai domain url, matlab aapka book jahan pe bhi jis bhi website pe jis bhi server pe pada hua hai uska ek url hoga, wo hoga hamara domain url. नेक्स्ट वील हैव कोड, दिस इज द कोड ऑफ द बुक, ये आपको आपके पब्लिशर से मिलेगा, जो भी बुक्स पब्लिश होती हैं उन सबके कोड होते हैं, तो वो कोड हमें चाहिए जो आपको आपके पब्लिशर से लेना पड़ेगा. नेक्स्ट इज कंप्लीट URL, ये हमारा पूरा URL होगा जिसका हमें QR कोड बनाना है. एंड नेक्स्ट इज QR कोड. ठीक है, तो डोमेन URL में व्हाट आई एम यूजिंग इज आई एम यूजिंग द डोमेन URL ऑफ ई पाठशाला, क्योंकि हमारे बुक्स सारा डिजिटल कंटेंट ई पाठशाला पे है, इसलिए मैं ई पाठशाला इस्तेमाल कर रही हूँ. आप लोग अपने वेबसाइट का यूज करेंगे यहाँ पे, जहां पे भी आपने अपनी बुक रखी है आप उसका इस्तेमाल करेंगे. यहाँ पे आई टाइप द डोमेन URL ऑफ माय सोर्स, मेरा डिजिटल कंटेंट ई पाठशाला पे पढ़ा है इसलिए मैंने ये यूज किया है. ठीक है, नेक्स्ट इज द कोड फ्रॉम द पब्लिशर, तो
आई एम यूजिंग एनी कोड फॉर एग्जाम्पल है ये, बट आपको आपके पब्लिशर से लेना पड़ेगा. सी एच इज फॉर चैप्टर 01, फर्स्ट चैप्टर. जनरली हर बुक फर्स्ट चैप्टर से शुरू होती है, तो आई एम यूजिंग दिस इज द कोड 0164. देन आई एम यूजिंग फर्स्ट चैप्टर सी एच एंड देन 01. अब यहाँ कंप्लीट URL के लिए मुझे एक्चुअली चाहिए दिस डोमेन URL प्लस द कोड, क्योंकि इसका इस चैप्टर का QR कोड जनरेट करना है इसलिए. तो व्हाट आई एम यूजिंग इज आई एम यूजिंग अ फंक्शन ऑफ स्टाइल शीट concat. अब concat टाइप करेंगे तो वो फंक्शन आ जाएगा. स्टाइल शीट का एक फंक्शन होता है. ब्रैकेट डालेंगे तो value one हमें चाहिए डोमेन URL की, दैट इज a2, b2. मैं फिर से एक्सप्लेन करती हूँ. व्हाट आई एम डूइंग इज दिस डोमेन URL इज द डोमेन जहां पे वो वेबसाइट है जहां पे मैंने अपना डिजिटल कंटेंट रखा है, मतलब कि मैंने अपनी बुक को स्कैन करके या PDF बना के या फ्लिप बुक बना के यहाँ पे रखा है. प्लस कोड, कोड जो होता है वो पब्लिशर से मिलता है. हर बुक का एक कोड होता है, उसके साथ में फर्स्ट चैप्टर का कोड मैंने लिया है. और यहाँ पे कंप्लीट URL में मैंने एक फंक्शन यूज किया है जो स्टाइल शीट्स का फंक्शन है, concat a2 plus b2. मुझे एक्चुअली ये पूरे का QR कोड बनाना है क्योंकि बुक का फर्स्ट चैप्टर का QR कोड मुझे जनरेट करना है. ठीक है, यहाँ पे बनेगा QR कोड. अब QR कोड बनाने के लिए मैं एक API यूज कर रही हूँ. आई एम यूजिंग एन API जो कि इस वेबसाइट का है, QRICKit. ध्यान से सुनिए, QRICKit इज अ कंपनी which creates QR code, which generates QR code, and anybody can use it. It is free and open source. ये देखिए, it is free and open source. कोई भी इसको use कर सकता है to generate QR code. तो मैं इसका API use कर रही हूँ. API is application processing language. तो API use करके मैं QR code generate करूँगी. ठीक है? तो मेरे ये style sheet पे मेरे को ये वाला API use करना है. और वो API है ये इमेज वाला. मैंने यहां पे ये डाल दिया. जैसे ही आप ये डालेंगे, देखिए QR कोड जनरेट हो गया. आई थिंक एवरीबडी कैन सी दिस QR कोड. ठीक है, ये QR कोड जनरेट हो गया है, पर ये बुक के एक चैप्टर का हुआ है, फर्स्ट चैप्टर का. अब मुझे क्या करना है, इस बुक में 10 चैप्टर हैं, तो 10 QR कोड जनरेट करने हैं. तो क्या करेंगे, व्हाट आई डू इज आई जस्ट सेलेक्ट दिस. यहाँ पे क्रॉस आ जाएगा और आप उसे ड्रैग कर देंगे 10 चैप्टर तक. तो ये 10 URL आ गया. आप इसको ड्रैग करेंगे तो 10 चैप्टर्स का आ जाएगा मेरे पास. देखिए, चैप्टर 2, चैप्टर 3, चैप्टर 4, चैप्टर 5, 10 चैप्टर तक मेरे पास आ गया. अब मैं कंप्लीट URL को ड्रैग करूंगी तो मेरे पास 10 URLs आ जाएंगे ऑफ डिफरेंट चैप्टर्स. ठीक है, ऐसे ही मैं QR कोड को जनरेट ड्रैग करूंगी तो मेरे पास 10 QR कोड बन गए. मतलब एक बुक के 10 चैप्टर के QR कोड बन गए, जो कि जिसके लिए मुझे एक मिनट भी नहीं लगा. लेकिन अगर मैं गूगल से जाती तो मेरे को उसमें आधा घंटा लग जाता. ठीक है, इसी तरह आप 10 बुक्स के QR कोड जनरेट कर सकते हैं विद इन 5 seconds. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, जब ये QR कोड जनरेट हो गया तो आपको क्या करना है, गो टू फाइल, डाउनलोड एज PDF. आप इस फाइल को PDF की तरह डाउनलोड करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे तो आपकी मशीन पे आ जाएगा. ये डाउनलोड हो गया PDF, मेरी मशीन पे आ गया. अब मैंने क्या करना है, ये PDF को ओपन करना है. आप गूगल से या अडोब से इमेज कन्वर्टर लेंगे और ये वाला इमेज निकाल लेंगे. ये इमेज, यू विल एक्सट्रैक्ट दिस इमेज. एक्चुअली क्या होगा, अडोब, अगर आपके पास अडोब सॉफ्टवेयर है तो दैट इज रिकमेंडेड, बट अगर नहीं है तो आप गूगल में जाएंगे तो PDF टू इमेज कन्वर्टर से ये इमेज आप, यू विल एक्सट्रैक्ट दिस इमेज एंड गिव इट टू योर पब्लिशर, जो आपकी बुक के चैप्टर पे ये लगा देगा. तो आपकी बुक हो जाएगी एनर्जाइज्ड. जैसे ही कोई ये चैप्टर को स्कैन करेगा तो इट विल गो टू द डिजिटल कंटेंट ऑफ द चैप्टर ऑफ दैट बुक. ठीक है,
these are the steps. ये अभी आपके साथ हम शेयर कर देंगे पीडीएफ सो दैट एवरीबडी कैन सी द स्टेप्स. आई होप अगर कुछ क्वेरीज हैं तो हम वी कैन टेक द क्वेरीज. एक्सक्यूज मी मैम. यस मैम, हाउ कैन वी क्रिएट क्यूआर कोड फॉर आवर कंटेंट लाइक वीडियो और ऑडियो? जो भी वीडियो और ऑडियो है उसका यूआरएल होगा ना. यू हैव अ यूआरएल. एक्चुअली क्यूआर कोड होता क्या है? क्यूआर कोड इज एन इमेज ऑफ द यूआरएल. अगर आपने वीडियो बनाया है तो वीडियो आपने कहीं पे इंटरनेट पे डालना होगा आपको, तो वो इंटरनेट पे आप जहां पे भी डालेंगे तो यू विल गेट अ यूआरएल. यूआरएल मतलब वो जो हम टाइप करते हैं ना www करके, वो यूआरएल आपको मिल जाएगा. उसका क्यूआर कोड आपको जनरेट करना है. तो अगर आपको सिंगल क्यूआर कोड जनरेट करना है तो एज आई टोल्ड यू, आप गूगल पे जाइए और वहां पे टाइप कीजिए जनरेट क्यूआर कोड. तो ये यू विल गेट अ लॉट ऑफ ऑप्शंस. इसमें से फर्स्ट वाला मैंने सेलेक्ट किया. तो यहाँ पे आप अपना यूआरएल डालिए और यू कैन जनरेट अ क्यूआर कोड. जो मैंने अभी आपको बताया दैट इज फॉर बल्क. बल्क मतलब आपको अगर 10 बुक्स के लिए बनाना है, एक चैप्टर के 10, और हर बुक में 10-10 चैप्टर हैं, तो 100 यूआरएल हो गए ना. तो 100 क्यूआर कोड जनरेट करने में बहुत टाइम लगेगा. तो दैट इज अ वेरी स्मॉल सिंपल मेथड जो जल्दी से 10 बुक के लिए क्यूआर कोड जनरेट करेगा. एक और क्वेरी है मैम. एक क्वेरी मेरी भी है मैम. दिस इज भास्कर जोशी फ्रॉम सर. लेट मी कंप्लीट माय. या प्लीज वन बाय वन. सर मैम, मेरा एक और क्वेश्चन है. एक्चुअली मैंने एक बार जब डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग चल रही थी तो मैंने क्यूआर कोड अटेंडेंस के लिए बनाया था. लेकिन वो क्यूआर कोड अगेन गूगल फॉर्म में लेके जा रहा था, मतलब वो प्रॉपर मेरे से बन नहीं पाया, कहीं ना कहीं कुछ मिस्टेक रह गई. तो उसमें कैसे कर सकते हैं कि जस्ट हमने पिक्चर लिया और वो हो गया, आपकी अटेंडेंस लग गई? यू वांट टू से दैट? यस. नहीं, वो तो नहीं होगा. आपको वो गूगल फॉर्म पे ही ले जाएगा. अटेंडेंस तो आपको डालनी ही पड़ेगी. क्यूआर कोड सिर्फ आपको यूआरएल तक ले जाता है, उसके अंदर कंटेंट तो आपको ही भरना पड़ेगा. मैम एक्सक्यूज मी मैम. ओ थैंक यू. एनीवेज नमस्ते मैम. यस सर. ये क्यूआर कोड तो मालूम चल गया, लेकिन यूआरएल कैसे मिलेगा? URL मतलब होता है कि जहाँ पे आपका सर्वर पे आपने डिजिटल कंटेंट रखा है. अगर आपकी बुक है या कोई भी कंटेंट है तो आप उसको कहीं पे रखेंगे ना, ताकि लोगों को अवेलेबल हो जाए. QR कोड स्कैन करके वो जाएंगे कहाँ? उनको डिजिटल कंटेंट पे ले जाना है. तो आपका एक वेबसाइट होगा, एक सर्वर होगा जहाँ पे ऑलरेडी आपका बुक होगा, जहाँ पे आपने बुक अपलोड किया होगा. Okay. तो गूगल ड्राइव पे भी रख सकते हैं हम? हाँ, गूगल ड्राइव पे भी आप कर सकते हैं. आप गूगल ड्राइव में जब जाते हैं तो वहां पे एक आता है ना, गेट अ लिंक. गूगल ड्राइव में अगर आप रखते हैं कुछ तो गेट अ लिंक आता है. तो वो लिंक जो है दैट इज योर यूआरएल. तो वो आप डालेंगे तो क्यूआर कोड बन जाएगा. मैम सपोज मैंने मैथ्स के अपने मैथमेटिक्स के नोट्स बनाए, फॉर्मूले वगैरह बनाए, और मैं प्रत्येक जो है पेज पे क्यूआर कोड डालना चाहता हूँ, तो हाउ कैन आई दिस? तो वो आपको हर एक पेज को स्कैन करना पड़ेगा और सर्वर पे डालना पड़ेगा पहले. मैम उसमें अगर हम मोबाइल में अगर हम उसमें डाले लोकल ड्राइव, क्या आता है मोबाइल में ही जो आता है ना, यू ड्राइव मोबाइल में ही जो आता है? हाँ नहीं, आपको क्लाउड पे कहीं डालना पड़ेगा. आपको जीमेल के थ्रू कहीं ड्राइव पे डालना पड़ेगा, क्लाउड ड्राइव. अच्छा मैडम, अगर मैं अपनी जीमेल पे ही डाल दूं उसको सपोज? हाँ, तो आप ड्राइव पे डालेंगे उसे. जी, उसके बाद? उसके बाद में आपको गेट लिंक मिल जाता है. जब आप गूगल ड्राइव पे डालते हैं ना तो आपको लिंक मिल जाता है. जैसे मान लीजिए मेरी एक शीट है, ठीक है, अगर मुझे इसको शेयर करना है तो आई विल गेट अ लिंक. जी मैम, एक टेक्निकल क्वेश्चन है जी. हेलो जी मैम, मेरी आवाज आ रही है? जस्ट अ मिनट. इज माय स्क्रीन विजिबल नाउ? यस मैम. देखिए, आपने ड्राइव पे मेरे पास एक शीट था, ठीक है, आप कॉपी लिंक करेंगे तो यू विल गेट अ लिंक. लिंक कॉपी हो गया, आप उसका क्यूआर कोड जनरेट कर सकते हैं. आप यहाँ पे डालेंगे ना इसको पेस्ट, एक क्यूआरएल आ गया,
और इसको कन्वर्ट टू अ क्यूआर कोड, तो वो क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा। ठीक है सर, दिस इज फॉर द ड्राइव, आपको ड्राइव पे कुछ भी रख के क्यूआर कोड जनरेट करना है। एक्सक्यूज मी मैम, यस वॉइस इज नॉट विजिबल सर, म्यूट है आपका। एक्सक्यूज मी मैम, आई थिंक मैम मैम लेट मी गो फर्स्ट। मैम एक प्रैक्टिकल एग्जांपल करते हैं, मैंने चैट बॉक्स में एक लिंक शेयर किया है, दिस इज फ्रॉम माय वेबसाइट, मैंने इकोनॉमिक्स के नोट्स बना रखे, तो मैम आप केवल एक का मेरे को बना के डेमो दिखा सकते हैं कि कैसे मैं बना सकता हूं? मैं प्लीज डू इट विद योर स्क्रीन शेयरिंग, जस्ट अ सेकंड आई विल डू इट। ये मैम मैंने कोरोना कॉल में डेवलप की थी वेबसाइट बच्चों के लिए। आपने वो जो लिंक उस वहां पे डाला है ना, वो मैंने ये एंटर यूआरएल लिखा है, आपको दिखाई दे रहा है? यहाँ पे वो वाला लिंक डाल रही हूँ, दिख गया आपको? Got it, ma'am. तो आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं क्यूआर कोड। ओके मैम, थैंक यू मैम। ठीक है सर। मैम मैं राजस्थान से सुरेंद्र पाल सिंह राठौड़। यस सर। मैम मैंने क्वेश्चन बनाए थे कल वर्ड वॉल पे। ओके तो वो जो उसका जो लिंक है तो उससे वो क्यूआर कोड जनरेट हो जाएगा? किसी भी लिंक से हो जाएगा सर, कोई भी क्यूआर कोड के पीछे सिर्फ एक लिंक होता है, एक यूआरएल होता है। एक्चुअली क्यूआर कोड एक इमेज है जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पढ़ पाते हैं, जिसको हम कहते हैं स्कैन कर लेते हैं, तो उसके पीछे होता है एक यूआरएल है। जनरली आप क्या करते हैं, गूगल एक्सप्लोरर खोल के यूआरएल टाइप करना पड़ता है ना, क्यूआर कोड का मतलब है कि वो टाइप नहीं करना पड़ेगा, आपके फोन ने उसको पढ़ लिया और वो डायरेक्टली उस लिंक पे आपको ले जाएगा। बस मींस वी हैव जस्ट टू कॉपी द यूआरएल, यस यूआरएल कॉपी करके और क्यूआर कोड जनरेटर में ले जाना है। यस थैंक यू मैम। कैन वी डू इट फॉर लाइक यूट्यूब वीडियो लिंक्स? यस यस सो यस ओके थैंक यू मैम। वो सीट का जो स्टेप था ना लास्ट वाला, कि आपने उनको दोनों इन्फॉर्मेशन को कॉन्केट करके बाद में क्या किया था, एक बार रिपीट करेंगे मैम प्लीज? अच्छा ठीक है, आई विल जस्ट रिपीट इट। मैम अगर हमारे पास पब्लिशर का कोड नहीं होगा तो हम इसको नहीं जनरेट कर पाएंगे, राइट? राइट, आपको बुक का कोड चाहिए ही चाहिए, बिना कोड के आप कैसे करेंगे ना उसको, बुक का कोड ही चाहिए। बहुत देर से पूछने की कोशिश कर रहा था मैं, नहीं आपको पब्लिशर से कोड लेना पड़ेगा। मैम एक लास्ट क्वेश्चन मेरा और है कि मैं ये जानना, जैसे पैंडेमिक के दौरान हमने बहुत सारी एनर्जाइज वर्कशीट डेवलप की थी जिसमें हमने अपने यूट्यूब के वीडियो का क्यूआर कोड लगा के किया था, क्योंकि वो इंडिविजुअल वर्क था, हमारा खुद का पब्लिकेशन था हमारे स्कूल का, तो उसमें तो आराम से लग गया ये सारी चीजें, हमने मैनुअली किया। लेकिन जैसे माना अब जो प्रोसीजर आपने बताया उस प्रोसीजर के अनुसार तो हमको वो कोड चाहिए होगा पब्लिशर का, तभी हम ये चीजें कर पाएंगे इन फ्यूचर मैम, राइट मैम? वैसे भी आपके पास राइट्स होने चाहिए ना बुक के, अगर पब्लिशर आपको राइट देगा तो वो कोड भी दे देगा। वही मैं पूछ रहा था मैं, जी जी राइट राइट। थैंक यू मैम। आईएसबीएन कोड, बुक का आईएसबीएन कोड? यस थैंक यू मैम। कभी ट्रेनिंग वगैरह में पूछते हैं कि जो एनसीईआरटी के जो कोड्स हैं वो अवेलेबल है, आप यूज कर सकते हैं उसको, या हम अपने जो स्टडी मटेरियल बना रहे हैं दीक्षा के लिए या अपने क्लासरूम के लिए, आप जैसे ट्रेनिंग वगैरह में हम लोग जाते हैं तो वो लोग कहते हैं कि आप जो ई पाठशाला में जो एनसीईआरटी की बुक्स है उनके कोड वगैरह उनको जो है आप मटेरियल उनसे ले सकते हो, तो वहां पे भी क्या मैम क्या कॉपीराइट का इश्यू होता है क्या कोई? यस सर, यस सर, एनसीईआरटी के लिए आपको कॉपीराइट लेना, मतलब आपको एटलीस्ट उनसे पूछना पड़ेगा, परमिशन लेनी पड़ेगी फॉर यूजिंग अवर क्लास एज वेल। यस सर। हेलो, हाँ मैम, ये जो आप कोड बोल रहे हैं पब्लिशर का, ये आईएसबीएन नंबर की बात कर रहे हैं? यस मैम। देखिए एक्सक्यूज मी मैम, मैं एक बार ही मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूं, तो जनरेट क्यूआर कोड को एक सर ने पूछा था, लेट मी जस्ट डू इट अगेन, उसके बाद में फिर से हम वी विल हैव डाउट्स। मैंने बताया था कि कैसे हमें स्टाइल शीट से जनरेट करना है बल्क QR कोड जनरेशन, उसके लिए चार कॉलम चाहिए हमें, डोमेन URL जहाँ पे आपका सॉफ्ट डिजिटल मटेरियल पड़ा हुआ है जिसका कोड जनरेट करना है, फिर एक कोड है जो हमें पब्लिशर से मिलता है, हर बुक का एक कोड होता है वो आपको आपके पब्लिशर से मिल जाएगा, फिर वी हैव कंप्लीट URL और उसके बाद QR कोड। तो डोमेन URL में मैंने ई पाठशाला का URL यूज किया है क्योंकि हमारा डिजिटल कंटेंट ई पाठशाला पे है, इसलिए कोड में दिस इज एन एग्जाम्पल 101 मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, लेकिन आपका पब्लिशर जो भी कोड देगा वो कोड है, फिर CH इस चैप्टर 01 क्योंकि सब बुक्स फर्स्ट चैप्टर से शुरू होते हैं इसलिए मैंने फर्स्ट चैप्टर ले लिया,
यहाँ पे मैंने एक फंक्शन लगाया, वो सर जो पूछ रहे थे मैं वो बताना चाहूंगी, यहाँ पे मैंने एक फंक्शन लगाया, ये स्टाइल शीट्स का फंक्शन है, उसमें क्या करना है इक्वल टू कॉनकैट, कॉनकैट लिखते ही ये फंक्शन आ जाएगा, नीचे आपको दिख रहा होगा, इसके नीचे लिखा हुआ है कॉनकैटनेशन ऑफ टू वैल्यूज, दो वैल्यूज को जोड़ना, ठीक है, तो उसमें ब्रैकेट डालेंगे तो वो पूछेगा कौन सी वैल्यूज को जोड़ना है, एक्चुअली मुझे पूरा डोमेन कंप्लीट यूआरएल बनाना है, तो मैं डोमेन यूआरएल को लूंगी ए टू कॉमा बी टू, क्योंकि मुझे इस चैप्टर का क्यूआर कोड बनाना है, और ब्रैकेट को बंद कर दूंगी, तो जैसे ही मैं यहां क्लिक करूंगी तो वो पूरा कॉनकैटिनेट हो गया, मतलब पूरा कंप्लीट यूआरएल बन गया। नेक्स्ट क्यूआर कोड में मैंने एक एपीआई यूज किया है, क्यूआर आईसी किट का, क्यूआर आईसी किट इज अ सॉफ्टवेयर कंपनी जिन्होंने फ्री और ओपन टेक्नोलॉजी बनाई है क्यूआर कोड जनरेट करने के लिए, कोई भी इस टेक्नोलॉजी को यूज करके क्यूआर कोड जनरेट कर सकता है, उसका एपीआई मैंने यूज किया है यहाँ पे, और मुझे क्यूआर कोड बनाना है ये कंप्लीट यूआरएल का, तो यहाँ पे मैंने ये सी टू दे दिया, ये देखिए सी टू दे दिया इसके फंक्शन में, तो जैसे ही मैं यहाँ क्लिक करूंगी एक क्यूआर कोड जनरेट हो गया। उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ, मेरे को 10 चैप्टर के लिए चाहिए, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया, यहाँ पे एक प्लस का साइन आ गया और उसे ड्रैग कर दिया 10 चैप्टर तक, ठीक है, तो 10 चैप्टर के लिए मेरे को क्यूआर कोड जनरेट करना है, जो कि एक मिनट में हो सकते हैं इस मेथड से। देखिए 10 चैप्टर तक आ गया, अब मैं यहाँ पे कंप्लीट यूआरएल करूंगी, कंप्लीट यूआरएल हो गए 10 चैप्टर के, अब यहाँ क्यूआर कोड पे ऑलरेडी फंक्शन मैंने लगा रखा है, एपीआई लगा हुआ है, आपको सिर्फ ड्रैग करना है, ड्रैग करके पूरे 10 चैप्टर के लिए अलग अलग क्यूआर कोड्स जनरेट हो जाएंगे। देखिए आप अगर इसको और मैं साइज बढ़ा के देखूं तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे एक नंबर भी लिखा हुआ है, जो चैप्टर का नंबर लिखा हुआ है, ठीक है सर। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप इज आपको इस एक्चुअली इस इमेज को एक्सट्रैक्ट करना है, तो क्योंकि ये क्लाउड पे हो रहा है इसलिए डाउनलोड किया, पीडीएफ की तरह मैंने उसको डाउनलोड कर लिया, फिर अडोब के थ्रू या फिर पीडीएफ टू इमेज कन्वर्टर के थ्रू मैं इसको कन्वर्ट करके ये इमेज एक्सट्रैक्ट कर लूंगी और अपने पब्लिशर को दे दूंगी, जो कि बुक में जाके उसको लगा देगा और मेरी बुक एनर्जाइज हो जाएगी, और जो भी कोई उस बुक पर जाना चाहेगा वो चला जाएगा और डिजिटल कंटेंट एक्सेस कर पूरा एक्सेस कर पाएगा। एक्सक्यूज मी मैम, आई हैव अ क्वेश्चन, कैन आई आस्क? देखिए देखिए ये दीक्षा पे, दीक्षा पे क्यूआर कोड लगा हुआ है, हमारी एनर्जाइज बुक्स हैं दीक्षा पे, ठीक है मैम। आई हैव अ क्वेश्चन। यस यस प्लीज मैम, सपोज किसी टेक्स्ट बुक के पीछे क्यूआर कोड दिया है, ओके, उसको अगर बुक को हमने डिजिटली लाना हो तो किस कैसे लाएंगे? क्यूआर कोड दिया हो तो आप उसे स्कैन कीजिए, आपके मशीन पे आ जाएगा, मतलब मैं आई एम नॉट एबल टू गेट, आप क्या कहना चाह रहे हैं? क्यूआर कोड ऑलरेडी बुक पे है, आप उसे स्कैन करेंगे तो आप वो डिजिटल कंटेंट पे आपको ले जाएगा ना, आप मतलब व्हाट डू यू रियली वांट? Excuse me, ma'am. Yes. Ma'am, actually, मैंने QR code वो किया, generate किया, लेकिन उसके लिए वो कहते हैं कि जो link है वो काफी long है ma'am. वो काफी क्या है? मतलब कि जो बड़ा है, मतलब कि जो URL में डाल रही हूँ, drive से लेकर generate नहीं हो रहा। हाँ, तो वो बहुत बहुत ज़्यादा मतलब आपने कहाँ से generate करने की कोशिश की है? Google से? हाँ जी, गूगल, मतलब कि ड्राइव में वहां से गेट लिंक करके फिर जनरेट क्यूआर में वहां डाल दिया, उसके बाद वो कहते हैं कि वो बड़ा है काफी। आप ये वाले मेथड से करने की कोशिश कीजिए, स्टाइल शीट पे जाइए और वहां से क्यूआर आईसी किट वाला एपीआई यूज करिए, जनरेट हो जाएगा। स्टाइल शीट पे एक बार डेमो दिखाएंगे? ये एक्सेल शीट थी क्या, शीट बोली थी आपने इसको, एक्सेल शीट क्या? गूगल शीट, गूगल शीट। आपका जीमेल अकाउंट है तो लेट मी शेयर अगेन, मैं आपको फिर से बता दूं।
मेरी स्क्रीन विजिबल है? यस मैम। देखिए आपका गूगल अकाउंट है, दिस इज माय जीमेल। आप यहाँ पे जाएंगे तो ड्राइव पे जाइए, आपका ड्राइव खुल जाएगा। ठीक है, ड्राइव ओपन हो गया। ड्राइव में यहाँ पे न्यू लिखा हुआ है प्लस साइन के साथ में, दिख रहा है सबको? यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये गूगल शीट्स दिखाएगा। गूगल शीट्स, आप गूगल शीट्स में जाइए और एक ब्लैंक शीट ओपन कर लीजिए, तो वैसी शीट खुल जाएगी जिस पे मैं एग्जांपल दे रही थी। आप जो यूआरएल बोल रहे थे उस यूआरएल को यहाँ टाइप कीजिए और नेक्स्ट कॉलम में, यहाँ पे यूआरएल आपने टाइप किया, नेक्स्ट कॉलम में आप वो वाला फंक्शन यूज कीजिए जो मैंने आपको बताया था, इमेज वाला। वो अभी ये पीपीटी आपके साथ शेयर कर दी जाएगी, उसमें वो सारे स्टेप्स। हाँ, नहीं कॉन्कैट वाला नहीं, वो तो यूआरएल बनाने के लिए, क्यूआर कोड जनरेट करने का। वहां पे एक एपीआई यूज किया था ना, फंक्शन यूज किया था इमेज वाला, वो यहाँ पे डालेंगे तो वो जनरेट हो जाएगा। वो एपीआई तो प्रॉब्लम है, वही नहीं मिल रहा ना मैम, कहां से कॉपी होगा? वही नहीं। हाँ तो वो एपीआई बताया ना मैंने, ये क्यूआर आईसीटी किट है, ये क्यूआर आईसीटी किट है, दिस वेबसाइट है। आप यहाँ पे बहुत सारी तरह के दिए हुए हैं कि आप कैसे कैसे जनरेट कर सकते हैं, सोशल मीडिया क्यूआर कोड, यूआरएल क्यूआर कोड। आप यहाँ पे आप एक बार ही रीड करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन मैं भी, मैंने जो यूज किया है मैं वो भी शेयर कर दूंगी, मैं अभी चैट में ही शेयर कर देती हूँ। नहीं, कहाँ से कॉपी किया मैम इसमें, कहाँ से? यहीं से आप एक बार इसको खोल के पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा। मैम एक बार बता दें कॉपी कौन सा कोड कर रहे हैं? मैं आपको वो ही दे रही हूँ पूरा का पूरा। चालनी मैम कोई लिंक है तो आप चैट बॉक्स में डाल दीजिए ताकि सब। हाँ मैं वो ही कर रही हूँ, मैं वैसे तो पीपीटी में भी है बट मैं स्टिल आई एम डूइंग इट। और ये लीजिए, मैंने शेयर कर दिया सबके साथ में। ठीक है, थैंक यू शालिनी मैम, थैंक यू। एक्चुअली क्वेरीज, हाँ क्वेरीज थोड़ी ज्यादा है क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरत है। एज अ टीचर हम लोगों को क्यूआर कोड जनरेट करने आने चाहिए और इसका यूज भी, क्योंकि टाइम ऐसा आईसीटी का टाइम है, यूज ऑफ आईसीटी हम लोग अब सीख ही रहे हैं ये सारी चीजें, तो इट इज अ मच नीडेड टॉपिक। एंड एज आई एम सीइंग दैट देयर आर लॉट ऑफ क्वेरीज इन द चैट बॉक्स, वी विल रिस्पॉन्ड ईच एंड एवरी क्वेरी। एंड फर्दर आई रिक्वेस्ट यू टू शेयर योर क्वेरीज इन द व्हाट्सएप ग्रुप ऑल्सो विच वी हैव ऑलरेडी क्रिएटेड, बिकॉज वी आर रनिंग वेरी शॉर्ट ऑफ टाइम। आई थैंक यू शालिनी मैम फॉर टेकिंग इंटरेस्टिंग एंड सच एन इन्फॉर्मेटिव सेशन विद ऑल द पार्टिसिपेंट्स। And now we are going towards the next part of this session, which Dr. Monica will take, and she will guide you about the action plans which the states and UTs will prepare. So, ma'am, I wish Shalini ma'am for joining us. Thank you, Gulshan ma'am, and thank you Charlie, all the participants. अभी हम लोग ब्रेकआउट रूम में जाएंगे मैम, स्टेट वाइज ब्रेकआउट रूम आलोक सर क्रिएट कर रहे हैं, तो मेरी रिक्वेस्ट है कि जितने भी सवाल हैं आप प्लीज व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दीजिए या चैट बॉक्स में डाल दीजिए, शालिनी मैम हमारे साथ है और वो आपका रिप्लाई करेंगी, क्योंकि टाइम थोड़ा सा कम है इसलिए मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ। थैंक यू गुलशन मैम, आलोक सर, ऑल द पार्टिसिपेंट्स। 1:50 पे हमें वापस जुड़ना है, 2 बजे शार्प 2 PM पे हम लोग नेक्स्ट सेशन स्टार्ट कर देंगे, तो उससे पहले ही जल्दी से ओरिएंटेशन हो जाएगा एक्शन प्लान का जो मोनिका मैम देने वाली हैं। ओके, ओवर टू आलोक सर एंड मोनिका मैम, थैंक यू एवरीवन, थैंक यू गुलशन मैम। थैंक यू गुलशन मैम, तो सभी पार्टिसिपेंट से जैसा मैंने कल एक्सप्लेन किया था कि हम लोग ब्रेकआउट रूम्स में जाएंगे और वहां पे हम जो है ब्रेकआउट रूम्स में आप लोग अपने अपने स्टेट एक्शन प्लान के ऊपर काम करेंगे,
तो अगर किसी को कोई क्वेरी है ब्रेकआउट रूम से रिलेटेड वो आप लोग मुझसे अभी पूछ सकते हैं, चैट में डाल दूंगी। ब्रेकआउट रूम जो है 1 बजे क्लोज हो जाएंगे, आप आधे घंटे के लिए लगभग 1:05 पे क्लोज हो जाएंगे, तो आप आधे घंटे के लिए। रोही मैम म्यूट कीजिए अपने आप को। सो सॉरी मैम, एक्चुअली डिस्टरबेंस था इसलिए मैंने म्यूट राइट्स बंद कर दिए थे। हाँ, वो मैं समझ गई थी पर मुझे ही म्यूट कर दिया आपने। ओके, तो सभी लोग ब्रेकआउट रूम में जाएंगे। इट्स अ स्पेशल, वी नीड अ ब्रेक फॉर एन आवर। सर पूरे लगभग इस बार 45 मिनट्स का है, तो जिन लोगों को प्रॉब्लम है कि उन्हें लंबा ब्रेक चाहिए वो 5 मिनट बाद ज्वाइन कर लें सेशन, बट हम लोग आज थोड़ा सा टाइम पे सेशन शुरू करेंगे क्योंकि उससे नेक्स्ट सेशन भी हमें थोड़ा प्रीपोन करना पड़ेगा बिकॉज ऑफ द अवेलेबिलिटी ऑफ आर एक्सपर्ट्स ऑल्सो। तो अभी अगर किसी को कोई भी क्वेश्चन है कि एक्शन प्लान को लेके तो वो पूछ सकते, अदरवाइज मैं आलोक सर को रिक्वेस्ट करूंगी कि वो ब्रेकआउट रूम्स को एक्टिवेट कर दे जिससे आप लोग अपने अपने स्टेट का रूम ज्वाइन कर सके। एक्सक्यूज मी मैम। हाँ जी मीनू जी। मैम इसमें मतलब कि जो ब्रेकआउट रूम में हमें करना क्या है मैम? मैम स्टेट एक्शन प्लान बनाना है, कल मैंने एक्सप्लेन किया था पूरा। आप कौन से स्टेट से हैं मैम? हरियाणा से। हरियाणा के बाकी पार्टिसिपेंट्स को पता है कि क्या करना है? यस मैम पता है, क्लियर है। ठीक है, तो एसटीपी प्रेजेंट कर देंगे आज। जी आप मनोज सर, आप थोड़ा सा मीनू मैम को गाइड भी कर दीजिएगा। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। आप लोगों को बेसिकली ब्रेकआउट रूम में जाके अपना एक्शन प्लान, स्टेट एक्शन प्लान 3 लेवल्स पे फिक्स करना है, बनाना है, और वो जो एक्शन प्लान है वो आप लोग वैलिडिक्ट्री के दौरान प्रेजेंट करेंगे केवल 2 से 3 मिनट के लिए। उस टाइम पर भी स्ट्रिक्ट रहना है ताकि आप अपना उसी हिसाब से प्लान करें। प्रेजेंटेशन किसी भी मोड में आप बना सकते हो, चाहे वो पीपीटी हो, कैनवा हो, एनी अदर टूल, कितने टूल्स आपने सीखे हैं उनको भी यूज कर सकते हैं। और प्रेजेंट करने के लिए जो भी प्रेजेंट कर रहा है वो पहले से प्रिपेयर्ड रहे। हम अपने अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही जाएंगे। वी विल स्टार्ट विद हरियाणा, तो केवल लास्ट में होगा क्योंकि हमारा एक जो एक रिलेटेड सीक्वेंस है उसको फॉलो करें। गुजरात बाद में ऐड हुआ था ग्रुप में, अदरवाइज वी विल स्टार्ट विद हरियाणा। तो आप लोग पहले से प्रिपेयर्ड रहिएगा। आलोक सर प्लीज लॉन्च द ब्रेकआउट रूम्स। ओके मैम, ओपनिंग ऑल द रूम्स। आपके सामने रूम्स हैं आपके स्टेट के, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। 1 बजे 1:05 पे आप अपना ब्रेकआउट रूम लीव करके लंच के लिए जा सकते हैं। 1:50 से 1:55 के बीच में वापस मीटिंग ज्वाइन करनी कंपलसरी है प्लीज। Everyone can join their state groups. जितने लोग unassigned है मैं मान के चल रही हूँ वो meeting में absent है, सिर्फ उनका यहाँ पे login हुआ हुआ है। Just a minute, ma'am. I'm trying to join. हाँ हाँ नहीं, अभी और 2 मिनट देने के बाद ही मैं उसका screenshot ले लूंगी, फिर उनको अटेंडेंस मार्क कर दिया जाएगा कि भले ये लॉग्ड इन है ये एब्सेंट है।
मुझे पता है काफी लोग ज्वाइन कर रहे हैं। प्लीज दोबारा बताना ये कहाँ पे मेरे को एंटर करना है। मैम आपको अपने स्टेट में एंटर करना है, स्टेट ग्रुप। अच्छा हां, ब्रेकआउट रूम दिखे। हां जी हां जी, थैंक यू एवरीवन। प्लीज ज्वाइन योर स्टेट रूम फॉर क्रिएटिंग द। हेलो मैम। हां जी हेलो मैम, ज्वाइन हो नहीं रहा है। प्रीति भट्ट मैम, आप कौन से स्टेट से हैं? हेलो सर। यस सर, बताइए। सर आपकी आवाज हम तक नहीं आ रही है बिल्कुल। ये आया था ज्वाइन ब्रेकअप, लाइक ब्रेकआउट रूम, लेकिन फिर